दादी माँ एक गड्ढा खोदती है और उसमें एक जामुन का पेड़ लगाती है। फिर दादी माँ बाल्टी पकड़कर चली जाती है पानी लेने। तभी दादी माँ देखती है बहुत सारे तोता एक बड़े से तोता को चारों ओर से घिरे हुए हैं। फिर दादी माँ जल्दी से पास में जाकर देखती है बड़े तोता जो है उसको किसी ने गुलेल से मारा था और उसका पेट में एक बड़ा सा छेद हो गया है और वो दर्द से चिंख रहा है। फिर दादी माँ बिना सोचे समझे बड़े तोता को गोदी में उठाकर अपना घर में ले आती है। उसके बाद दादी माँ एक बर्तन में पानी गर्म करती है और तोता को दवाई लगाकर पट्टी बांध देती है। फिर दादी माँ जामुन के पेड़ में पानी को डालती है और कुछ ही दिनों में जामुन का पेड़ बड़ा होकर उसमें ढेर सारा जामुन का फल लगता है। दादी माँ तोता को पेट भर के जामुन खिलाती है और तोता बहुत खुश होता है। लेकिन दादी माँ रोने लगी क्योंकि किसी ने भी वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब और प्यारा सा कमेंट तक नहीं किया।